Jackpot! Oh, no. About to bust. हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राहुल सरोज और आप देख रहे हैं हाई बीपी यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, मेरा आपसे वादा है कि आज जो भी मैं वीडियो का रिएक्शन करने वाला हूं, आज तक आप लोगों ने ऐसी वीडियो यूट्यूब पे नहीं देखी होगी और अपने भारत में ऐसा कोई वीडियो मतलब बनाता नहीं है। तो प्लीज़ वीडियो के आखिर तक बने रहिएगा। मैं आप लोगों को अभी बताऊंगा नहीं किस टाइप का वीडियो है, लेकिन इतना बता दे रहा हूँ काफ़ी फनी वीडियो है। तो आप लोग वीडियो के आखिर तक बने रहेगा और मेरा आपसे वादा है कि आप लोगों को बुखार, सिर दर्द, टॉयलेट जो भी लगा होगा, हंसते हंसते बंद हो जाएगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि ऐसी वीडियो ही है। तो प्लीज़ वीडियो के आखिर तक बने रहेगा। अगर वीडियो पसंद आएगी तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि अभी नया चैनल, प्लीज़ सपोर्ट करो भाई। चलिए देखते हैं। Jackpot! ओह माय गॉड। दोस्तों देखो लड़कियां सब कैसे भाग रही हैं उससे। Okay, I need to take the Browns to the Super Bowl. Oh boy. ओह, आश्चर्य हो गए कि ये कैसे कर दिया। ऐसे इसे लग रहा है कि इसे मतलब पैंट में टॉयलेट हो गया। Oh, this is bad news bears. ओह माय Hold it गॉड। together, Derek. Have mercy, I'm about to bust. हंसते हंसते सब पागल होने वाले हैं भाई। काफी फनी टाइप का वीडियो है। तो Okay, this वीडियो is को एक rock लाइक और bottom, एक Derek. सब्सक्राइब कर देना भाई, चैनल को प्लीज सपोर्ट करना। Oh. Black Hawk down. प्रैंक He's out वीडियो है, position. प्रैंक वीडियो। ओह माय। ये देखिए ऐसे भाग रही कि ऐसे लग रहा है कि कभी सुनी ही नहीं है। भाई ये पादने का प्रैंक काउंट करता है, काफी अलग टाइप का वीडियो है। तो प्लीज चैनल को एक लाइक सब्सक्राइब कर देना। ओह, That's dilating. Oh boy. यहाँ देखिए पैर उठा के मतलब पाद रहा है, गैस छोड़ रहा है। और जो भी सुना उसे लग रहा है कि हकीकत में ही मतलब वो गैस छोड़ा है। और सब देखिए नाक मुन के मतलब भाग रही हंस रही है सब। विदेशी मुझे लग रहा है ये अमेरिका कोई होगा, क्योंकि ये विदेशों में ये सब ऐसे ज़्यादा प्रैंक करते हैं, अमेरिका में, रसिया I में। need to take a तो breather. अमेरिकन होगा मुझे लग रहा है। Oh. Oh man. Okay, it's breachy. ओह माय गॉड। Oh. भाई मुझे नहीं लगता कि अपने भारत में ऐसा कोई प्रैंक करता होगा। तो अगर कोई करता हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, तो Oh no. देखता हूँ कौन है। Oh. काफ़ी फ्रैंक लोग होते हैं विदेश में, तो देख सकते हैं कैसे मतलब कैसे मतलब फ्रैंक कर रहा है। लोग कोई समझ ही नहीं पा रहा है फ्रैंक कर रहा है कि या हकीकत में गैस छोड़ा है। Well, timing was off there. तो देखा आपने लापरवाही का नतीजा। I could finish that off. Oh man. That did not. ऐसा लग रहा है कि इसको गुस्सा आ रहा है। Okay, I just powdered my French toast. ओके, तो भाई इसी बात पे चैनल को एक लाइक सब्सक्राइब कर देना जरूर यार, सपोर्ट करो यार ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। ओह Oh no, not like this. Oh. Jackpot. जैकपॉट। At least give you a Oh, cross. excuse me. I do. ओह भाई इन लोगों को लग रहा है कि हकीकत में गैस छोड़ रहा है और सब नाक मुन मुन के भाग रही हैं, हंस रही हैं।
All aboard! You know, the guy. तो दोस्तों जितना भी लोग सब दिख रहे हैं सब फिट दिख रहे हैं। ऐसा लग रहा है सुबह का टाइम या शाम का टाइम होगा। मुझे लग रहा है सुबह का टाइम होगा। सब टहलने निकले हैं। Okay, it's Gucci. पुलिस की गाड़ी आ रही क्या पीछे। ओह। Okay, I feel better. मतलब भाई तबीयत तो सही हो ही जाएगी। वीडियो को पूरा देखना भाई। What is up, guys? If you enjoyed the video, be sure to like ओके and ब्रो, hit that subscribe लाइक करने के लिए सब्सक्राइब करने के लिए क्या कह रहा है। तो मेरे भी चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर देना ब्रो। a little bit. I had my wife at the helm today. I don't have any filmers with me or anything, so I let her take part in the family business a little bit and help me film. I'll show you the spot where we filmed. तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर देना ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। तो चलिए मिलते हैं किसी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।